हेलो दोस्तों, मैं लेकर आया हूँ कॉमेडी शॉर्ट वीडियो। इसकी माँ का हट साला, तुमको तो हम बैठा के गलती कर दिए। साला हमारे ऑटो का एकदम से हेलीकॉप्टर बना के रखे हो। भाग यहाँ से। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना दोस्तों। अरे तुम टेंशन मत लो, हम हॉस्पिटल पहुँच रहे हैं तुरंत। हट साला, हम नहीं जाएंगे तुम्हारे ऑटो में। और ये साला ही खांसी वाला यहाँ क्या कर रहा है? जल्दी से निकलना पड़ेगा। और अभी तो रुको। अबे साले, अरे डॉक्टर साहब, वीडियो अच्छा लगे तो बहुत अच्छा हुआ। दोस्तों हम लाइक आपके करना, कमेंट हॉस्पिटल ही आ करना। रहे थे। अरे मैं तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ, तू मेरा पीछा छोड़ दे। अरे नहीं इसके डॉक्टर सामने साहब, ऐसा डॉक्टर मत भी करिए, हार आपकी मान तो गया एक है। सहारा है। अबे हम कोई सहारा वारा नहीं है, हमको जाने दो। अरे नहीं डॉक्टर साहब,